तो भाई यार पहली बार में यह क्लिप मुझे भी समझ में नहीं आया कि आखिर हुआ तो हुआ क्या। यह कुत्ता जो होता है सामने खड़ी गायों को डराने की कोशिश कर रहा है, लेकिन कुछ ही देर बाद कुछ ऐसा होता है कि यह कुत्ता ही 9 हो जाता है। मतलब कुछ देर पहले शेर बन रहा था, फिर अचानक से दुम दबा के भाग गया। तो ऐसा इसलिए हुआ गैस क्योंकि ये जो झाड़ियाँ दिख रहे हैं इनके नीचे करंट का तार लगा हुआ होता है, और ये कुत्ता जैसे ही आगे बढ़ने की कोशिश करता है बस इन तारों से ठेक जाता है। फिर क्या, फिर ये दुम दबा कर भाग जाता है।